एक लड़के को बुखार कम खांसी ज़्यादा हो गई। उसके दादाजी ने कहा, अरे बेटा, अरे 2 पैक मार लो ना, सारा खांसी चल जाएगा तेरा। लड़का, दादाजी शराब पीने से कहीं खांसी जाती है क्या? अरे कैसा बात करते हो रे बाबा, दारू में मेरा 100 बीघा जमीन चला गया और तेरा खांसी नहीं जाएगा?